गाइस आज एक नया पार्सल आया हुआ है, तो चलिए गाइस यहाँ पे इसकी अनबॉक्सिंग करके देखते हैं आखिर इसके अंदर क्या है। तो गाइस इसके अंदर मैंने एक पावर बैंक मॉड्यूल मंगाया है, जिससे गाइस मैं यहाँ पे घर पर सोलर पावर बैंक बना सकूं। तो गाइस कुछ इस तरीके का ये पावर बैंक मॉड्यूल है, जहाँ पे 3 यूएसबी हब दिया गया है और गाइस यहाँ पे एक एलईडी लाइट और जैक दिया गया है और यहाँ पे 4 इंडिकेटर लाइट दिए गए, जिससे पता चल सके कि हमारी बैटरी कितनी चार्ज है। और गाइस यहाँ पे एक स्विच दिया गया है, जिससे हम इसको ऑन ऑफ कर सके। तो कुछ इस तरीके के इतने फीचर दिए गए। उसके बाद मैंने लिथियम बैटरी ले लिया है। अब यहाँ पे B+ में रेड वाले वायर को और गाइस यहाँ पे येलो वायर को मैंने B- में कनेक्ट कर दिया है। तो गाइस यहाँ पे जो पावर बैंक मॉड्यूल है ऑन हो चुका है। तो चलिए गाइस यहाँ पे मैं आपको फोन चार्ज करके दिखाता हूँ। तो गाइस यहाँ पे मैंने केबल ले लिया। अब केबल को मैंने इसके अंदर लगा दिया, देख सकते हो फोन कितनी मस्त तरीके से चार्ज हो रहा है। ऐसे ही प्रोजेक्ट की वीडियो देखने के लिए टेक प्रोजेक्ट मास्टर के चैनल को सब्सक्राइब करना।